अरे भाई रुको, इस लोहार का काम देखकर आप भी हैरान हो जाओगे कि कैसे इसने जंग लगी चाकू को ठीक किया। इसके लिए सबसे पहले इसने चाकू से जंग को साफ किया, फिर उसके हैंडल को निकालकर चाकू को व्हाइट विनेगर में डालकर जंग को पूरी तरह से साफ कर लिया। फिर उसके धार को तेज करने के बाद चाकू को अच्छे से क्लीन कर लिया। फिर उसके बाद वो चाकू की हैंडल बनाने लगा, जिसके लिए उसने लकड़ी को काट कर उसमें छेद कर लिया और ग्लू लगाकर हैंडल को अच्छे से चिपका दिया और कुछ पॉलिशिंग करने के बाद उसका जंग लगा। चाकू बिल्कुल नए में बदल गया। अगर आपको इसका काम पसंद आया तो लाइक करें।